अब रातें मेरे लिए रोने लगी हैं। सच में, पहले मैं रोता था, रात चुपचाप देखती रहती थी। अब उलटा हो गया है। मैं सूखी आंखों से छत की तरफ देखता हूं और रात मेरे आसपास बैठकर फफकने लगती है। वो जानती है मेरे पास आंसू नहीं बचे, तो उसने अपने तारों से आंसू बना लिए हैं। चांद से रुआंसा हो गई है। वो पूछती है, क्या तुझसे भी कोई ऐसे मिला था? और मैं चुप रहता हूं। जवाब तो मेरे पास है, हाँ मिला था और चला गया, और मैं यहीं पड़ा हूं। पर यह बताते हुए शर्म आती है। इतनी रातों के बाद भी उसी के बारे में सोचना। रात फिर रोती है, मैं फिर चुप रहता हूं। कभी कभी लगता है काश रात का रोना भी सुनने वाला कोई होता, पर रात को भी मेरी तरह अकेले रोना आता है। शायद इसीलिए हम दोस्त हैं। दो टूटी हुई रूहें, एक आसमान में एक जमीन पर, दोनों अंधेरे में घुली हुई, दोनों बिना किसी। मेरा साया भी अब मुझसे दूर भागता है। सुबह सुबह जब मैं उठता हूं, वो मेरे पैरों के नीचे सिकुड़ जाता है, जैसे मुझसे छुप रहा हो। शाम को वो लंबा हो जाता है पर दूर चला जाता है। कभी कभी तो लगता है साया भी मुझसे शर्मिंदा है। शर्मिंदा है इस टूटे हुए इंसान से, इस रोते हुए चेहरे से, इस थके हुए दिल से। काश मैं भी अपने साये की तरह होता, जहां मन करे चला जाता, जहां अंधेरा हो वहां गायब। पर मैं तो यहां अटका हूं, उसी जगह, उसी दर्द में जहां तुमने मुझे छोड़ा था। सोचता हूं साया क्यों डरता है मुझसे? क्या मैं इतना बुरा हो गया हूं? या फिर सच ये है कि साया उस शख्स को पहचानता है जो मैं पहले था, और उसके सामने ये नया मैं किसी भूत से कम नहीं। गुआऊ तो साया भागता है, मैं अकेला रह जाता हूं, बिना साये के, बिना किसी के। दोपहर में भी अंधेरे में खड़ा हूं। काश तुम बुरे होते, काश तुमने मुझे मारा होता, लूटा होता, धोखा दिया होता जो साफ दिखता, तो मैं तुमसे नफरत कर पाता। नफरत करने से दर्द हल्का होता है, गुस्सा जख्मों पर मरहम की तरह काम करता है। पर तुम तो अच्छे थे, बहुत अच्छे। तुमने मुस्कुराकर छोड़ा, हाथ हिलाकर छोड़ा, कहा अपना ख्याल रखना, और चले गए। कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं, कोई आखिरी बुरा लम्हा नहीं जिसे पकड़कर मैं कह सकूं, देखा ये था तुम्हारा असली चेहरा। तुम सिर्फ अच्छे थे, फिर चुप, और उस चुप्पी ने मुझे बर्बाद कर दिया। अब हर दिन मैं तुम्हारी अच्छाइयां गिनता हूं और रोता हूं। हर रात सोचता हूं, अगर तुम जरा से बुरे होते तो मैं आज यहां ना होता, न रोता, न टूटता। पर तुम अच्छे थे, बहुत अच्छे, और यही सबसे बड़ी सजा है। किसी अच्छे इंसान के जाने के बाद उससे नफरत नहीं कर सकते और प्यार भी नहीं कर सकते। बस बीच में झूलते रहते हो, न यहां के रहे न वहां के, बस टूटे हुए, हमेशा टूटे। सुबह हो रही है, आज शायद कुछ बेहतर होगा, ये सोचकर उठा। नहाता हूं, कपड़े बदलता हूं, चाय बनाता हूं, सब कुछ ठीक लग रहा है। सूरज की पहली किरण मेरे चेहरे पर पड़ती है। लगता है शायद नई शुरुआत होगी। फिर वो घड़ी आती है, बिना बताए, बिना दस्तक दिए। दिल के किसी कोने से एक तस्वीर निकलती है, तुम्हारी। तुम उस तस्वीर में हंस रहे हो, और मैं वहीं टूट जाता हूं। उसी एक तस्वीर से पल भर में सारी सुबह धूल में मिल जाती है। चाय ठंडी हो जाती है, धूप अब जलाने लगती है। मैं फिर वहीं हूं, जहां कल था, जहां परसों था, जहां हमेशा था। इस एक पल की सुबह ने मुझे सिखा दिया, उम्मीद रखना सबसे बड़ी मूर्खता है। फिर भी मैं रखता हूं, हर सुबह, क्योंकि उसके बिना सुबह ही नहीं आती। और फिर टूटता हूं हर सुबह। यही जीवन है मेरा, उम्मीद और टूटन के बीच का वो छोटा सा पल जिसका नाम है मैं। कोई कवि नहीं हूं, मैं तो बस एक बिखरा हुआ इंसान हूं, जो दर्द को शब्द दे देता है। इसीलिए नहीं कि वो शब्द सुंदर हैं, बल्कि इसलिए कि दर्द इतना बड़ा है कि उसे चुप नहीं रखा जा सकता। कभी कभी मैं खुद हैरान हो जाता हूं, मैंने कब इतना दर्द इकट्ठा कर लिया, कब ये सब हो गया। शुरुआत में तो सिर्फ एक चोट थी, फिर उसने दूसरी बुलाई, फिर तीसरी, फिर एक पूरा काफिला आ बसा। और अब मैं उन सब की फहरिस्त लिए बैठा हूं, किसी को सुनाने के लिए नहीं, बस बताने के लिए कि मैं अकेला नहीं हूं इस दुनिया में। कोई और भी है जो इसी तरह रातों को जगता है, दर्द को सहता है, और सुबह मुस्कुराकर झूठ बोलता है। अगर तुम वो हो तो जान लो मैं भी वही हूं, उसी अंधेरे में, उसी चीख में, बस थोड़ा दूर। और अगर तुम नहीं भी हो तो कोई बात नहीं, मैं अपने दर्द से बातें करता रहूंगा। हम दोस्त हैं, पुराने, अच्छे, और सबसे बड़ी बात, ये दर्द मुझे कभी छोड़ेगा नहीं, और मैं उसे। तो चलते रहो,
हम दोनों इस अंतहीन रास्ते पर, जहां मंजिल तो कोई है नहीं, बस चलना ही मंजिल है, और लिखना